Hello and welcome to Learn with Hema's class. My dear students, today we are going to do a lesson of English from class 7, unit 3, 3.3, A Crow in the House. Along with the explanation, I shall also provide you with the question and answers. You can find the same in the link in the description box. So without wasting any time, we shall go ahead. But one thing that you have to do is before going ahead, that is press the like button and also subscribe my channel if you are new to it. If you have already subscribed my channel, please do share with your friends who may need it. So let's start with A Crow in the House. The young crow had fallen from its nest and was fluttering about on the road, in danger of being crushed by a cart or a tonga or seized by a cat when I picked it up and brought it home. That is here. See, this lesson is actually written by Ruskin Bond, A Crow in the House. This is a part taken from Grandfather's Zoo. This is a book written by Ruskin Bond. And from this lesson, a part, A Crow in the House, this part is taken and this is used as a chapter for you all over here. So we are going to learn about how the boy is the narrator over here. The boy who has brought this crow from the road to his house is the narrator in this lesson, and he is entirely narrating how he saved that crow from dying, from the dangers, and how he saved, how he made, helped the crow to live, and how the crow once regained its health, how it started disrupting the entire house, and his behavior, the crow's behavior. So the entire thing, and what made him die, what made the crow die. So the entire thing we are going to learn as a story, a very nice story written by Ruskin Bond. So this crow, when he was fallen from its nest, and he was a young crow. Young crow means a child, just had come out from egg or 1 or 2 days. So he was a very young crow. It was a very young crow, and it has fallen from its nest. That means maybe due to some storm or some any reason, it had fallen from its nest and was fluttering about on the road. Naturally, from the nest, the nest must be high above on the branches of the tree, on one of the branches of the tree. So once it fell down from that nest, then definitely it's a long distance from top, falling down from a tree. So that crow must have hurt a lot, and therefore he was fluttering. Fluttering means he was trying to flap its wings so that it could fly again and go back to its nest. But he couldn't do so. He was only fluttering about on the road, trying to move here and there. But he was in danger of being crushed by a cart or a tonga. That means he was in danger. Naturally, if he had fallen on the road there are many vehicles which travel, which walk. So there was a danger that any vehicle would travel over him, no? Or seized by a cat, or maybe a cat may come and eat that crow up. So it was that time when I picked it up and brought it home. So when, what was the time? That was that when the boy brought this crow home. So it was when the crow had fallen from its nest and was fluttering about on the road, in danger of being crushed by a cart or a tonga. So here you have this question: what dangers were likely to befall the young crow? So you can answer from this part. There was a danger of being crushed by a cart or a tonga, or seized by a cat. So these were the dangers. Though I have given all the answers, we shall go ahead. It was in a sorry condition, beak gaping and head dropping. It was in a sorry condition. Sorry condition means very pitiful condition. जैसे उसको देखकर हमें दया आ जाए वैसे. सो इट वॉज इन अ वेरी सॉरी कंडीशन. बीक गैपिंग, गैपिंग मीन्स ट्राइंग टू टेक लॉन्ग एंड हैवी ब्रीद, सांस लेना, लंबी लंबी सांसें लेना मुंह खोल के. तो बीक गैपिंग, मुंह खुला था उसका, बीक खुली थी. एंड हेड ड्रॉपिंग, और सर ऐसे नीचे लटक गया था. जब किसी को होश नहीं रहता है तो सर कैसे गिर जाता है, लाइक दैट वे, हेड ड्रॉपिंग. एंड वी डिड नॉट एक्सपेक्ट इट टू लिव, यानी दैट दिस बॉय एंड द ग्रैंडफादर, वी मीन्स द बॉय एंड द ग्रैंडफादर, द बॉयज ग्रैंडफादर. सो दे डिड नॉट एक्सपेक्ट इट टू लिव, कि अब वो जिंदा बचेगा इसकी कोई गारंटी नहीं थी उनको, कि वो इस हालत में था कि वो मर ही जाएगा. सो देर वॉज नो एक्सपेक्टेशन दैट द क्रो वुड लिव.
But grandfather and I did our best to bring it round. Bring it round, that means to make it alive, to make it conscious. Alive तो वो था ही, but to make it conscious, क्योंकि वो बेहोश था ना, his head was dropping. So grandfather and I, that is the boy and the grandfather, they did their best to bring the crow come back to consciousness. We fed it by pressing its beak gently open with a pencil, pushing in a little bread and milk, and then removing the pencil to allow it to swallow. अभी क्या किया उन लोग ने? What they did? They fed it. Fed it, that means made the crow eat a little. It happens, no, when you are sick at times, when you don't feel good, and when you eat something, you feel better. So that crow, they tried to feed the crow by prising its beak. Prising means trying to open it gently with a pencil. That means क्योंकि उसकी खुद की इतनी ताकत नहीं थी कि वो अपना beak open कर सके, तो उसके मुंह में pencil डाल के उसका मुंह beak खोलने की कोशिश किया. Pushing in a little bread and milk, और मुंह खुलते ही उसके अंदर थोड़ा सा ब्रेड और दूध डाल दिया. एंड देन रिमूविंग द पेंसिल टू अलाउ इट टू स्वेलो, और फिर पेंसिल धीरे से निकाल दिया सो दैट जो मुंह में ब्रेड और मिल्क डाला है वो धीरे धीरे स्वेलो कर सके, गिट सके. वी वेरीड दिस डाइट विथ ओकेशनल डोजेज ऑफ ग्रैंड मदर्स होम मेड प्लम वाइन. वी वेरीड दिस डाइट मीन्स हमने एक ही टाइप का फूड नहीं दिया है. Even we people, we humans also, when we eat the same kind of food every day, even we get bored. So we want something different to eat. The same way, they also did. They varied this diet with occasional doses of grandmother's homemade plum wine. So what was the different thing that they gave the crow for food? They gave him grandmother's homemade plum wine. And as a result, the young crow was soon on the road to recovery. और इसका नतीजा ये हुआ कि वो क्रो जो था, यंग क्रो था, ही सून केम ऑन द रोड टू रिकवरी. नाउ ऑन द रोड टू रिकवरी मीन्स रास्ता नहीं, ऑन द रोड टू रिकवरी मीन्स ये एक फ्रेज है, ऑन द रोड टू रिकवरी, दैट मीन्स ट्राइंग टू गेट बेटर और हेल्दियर. He was offered his freedom, but he did not take it. Instead, he made himself at home in the house. Grandmother, Aunt Mabel, and even some of grandfather's pets objected. But there was no way of getting rid of the bird. He took over the administration of the house. Now, देखो ये crow ठीक हो गया. जैसे ही वो crow ठीक हो गया, इन लोगों ने उसे उसकी freedom देने की कोशिश की, यानी उड़ाना चाहा कि you fly away now, you are well. But he did not take his freedom, यानी उसने उड़ने से मना कर दिया. He did not take his freedom, वो उड़ा ही नहीं. Instead, he made himself at home in the house. मतलब उसने हमारे घर को अपना घर बना लिया. He made himself at home at in the house. मतलब इस घर को ही उसने अपना घर बना लिया. और grandmother, Aunt Mabel, and even some of grandfather's pets objected. Objected means they were not happy with the crow in the house. So who all objected? Grandmother and Aunt Mabel and some of the grandfather's pets. Abhi yahan pe this line shows that grandfather is very fond of pets and grandfather has some more pets at home apart from the crow jo wo lekar aaye the, jo author, jo boy lekar aaya tha. Apart from the crow, there are many or some pets in the house. So we will learn what pets they have in the house. But there was no way of getting rid of the bird. He took over the administration of the house. He took over the administration, this is again a phrase. He took over the administration, that means he tried to be a boss of the house, and he started doing whatever he wished. He never stopped. He started doing whatever he wished. That is known as the administration of the house. We were not sure that he was male, but we called him Cesar. Now the author was not sure, author and the grandfather, so whether this crow was male or female, right? Abhi ghar pe koi aapke hai, koi pet, to usko aap kaise awaaz doge? How will you call that pet? So definitely you will try to keep a name to that pet, right? So they were not sure whether the crow was male or female, so still they called him
सेजार, उसको एक मेल का नाम दे दिया सेजार। बिफोर लॉन्ग सेजार वॉज जम्पिंग अस एट मील टाइम्स, बिसाइड्स फाइंडिंग हिज ओन ग्रब्स और बीटल्स इन द गार्डन, ही डांस्ड अपॉन ऑन द डाइनिंग टेबल एंड गेव अस नो पीस अंटिल ही हैड बीन गिवन हिज स्मॉल बोल ऑफ मीट एंड सूप एंड वेजिटेबल्स। ही वॉज ऑलवेज रेस्टलेस, फिजेटिंग अबाउट, इन्वेस्टिगेटिंग थिंग्स। नाउ लेट अस लर्न टिल योर फर्स्ट। सो बिफोर लॉन्ग मीन्स ज़्यादा समय नहीं हुआ था सेजार को यहाँ पे इस घर में। तो सेजार वॉज ज्वाइनिंग अस एट मील टाइम्स। मील टाइम्स मीन्स लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर, वेन एवर दे यूज टू सिट टू ईट। सेजार ऑल्सो यूज टू कम देर विद देम। एंड बिसाइड्स फाइंडिंग हिज ओन ग्रब्स और बीटल्स इन द गार्डन, मतलब वो अपना खाना नाश्ता तो ढूंढ ही लेता था गार्डन में जाके, बीटल्स या ग्रब्स। ग्रब्स मीन्स स्मॉल इंसेक्ट्स, लार्वे, लार्वे मतलब जो बच्चे बोलते ना, इंसेक्ट के बच्चे आते हैं अंडे, वो सब तो वो लेता ही था। फाइंडिंग हिज ओन ग्रब्स और बीटल्स, और बीटल्स छोटे छोटे इंसेक्ट्स, अ काइंड ऑफ इंसेक्ट, इन द गार्डन, मतलब गार्डन में उसको ये चीज़ें आराम से मिल जाती थी। यानी उसका खाना होने के बावजूद वो हमारे साथ हमारे मील पे बैठता था। He danced about on the dining table and gave us no peace until he had been given his small bowl of meat and soup and vegetables. और वो डाइनिंग टेबल पर डांस करता रहता था, डांस करता रहता था इन द सेंस अपने विंग्स को फ्लैप करता रहता था, अप एंड डाउन जोर जोर से आवाज करते हुए, और बिल्कुल हमें शांति से नहीं बैठने देता था। गेव अस नो पीस, सी हियर इट इज, गेव अस नो पीस, दैट मीन्स डिड नॉट अलाउड अस टू सिट इन पीस, इतना शोर करता था। और वो भी जब तक उसको हम लोग उसका खाना, एंड वॉट वॉज हिज फूड, स्मॉल बोल ऑफ मीट एंड सूप एंड वेजिटेबल्स। सो द सेजार्स फूड वॉज स्मॉल बोल ऑफ मीट एंड सूप एंड वेजिटेबल्स। उसको ये सब देते थे उसका बोल भर के, तब जाके वो हमें शांति से बैठने देता था, वरना वी कुडेंट सिट इन पीस। ही वॉज ऑलवेज रेस्टलेस, रेस्टलेस मतलब ऑलवेज मूविंग, यू नेवर यूज टू सिट कामली। फिजिटिंग, फिजिटिंग मीन्स मूविंग हियर एंड देर, फ्लैपिंग हियर एंड देर। अभी बर्ड्स रहते हैं, अभी घर में सब जो गलती से कोई स्पैरो या पिजन कोई आ गया, घर में घुस गया, तो हम उसे निकालने की कोशिश करते हैं। तो बर्ड नेवर गोज स्ट्रेट कि भाई तुमको रास्ता दिखा दिया डॉग एंड कैट की तरह तो तुम चले जाओ। दे कीप ऑन फ्लैपिंग देयर विंग्स एंड मूविंग अराउंड इन द हाउस, द एंटायर थिंग उड़ते रहते हैं। तो इवन ही यूज टू फिजिट अराउंड, दैट मीन्स मूव अराउंड, रोम अराउंड। इन्वेस्टिगेटिंग थिंग्स, इन्वेस्टिगेटिंग थिंग्स मतलब चीजों को खोल खोल के देखना। हम इन्वेस्टिगेट करते हैं तो कहीं कहीं पर जाते हैं, जैसे वी टॉक अबाउट CID इन्वेस्टिगेटिंग अ पर्टिकुलर केस। सो वॉट दे डू, दे गो एंड ट्राई टू फाइंड आउट, दे रिमूव, ओपन, डू मैनी थिंग्स टू फाइंड आउट इफ दे कैन फाइंड एनीथिंग इनसाइड। सो इवन ही वॉज लाइक दैट इन्वेस्टिगेटिंग थिंग्स। अब ये क्रो क्या इन्वेस्टिगेट करेगा, अब देखते हैं क्या क्या इन्वेस्टिगेट करता है ये क्रो। He would hop across a table to empty a matchbox of its content. What he would do? He would hop across a table. Table के ऊपर hop करता था और matchbox जो होती थी उसका सारा matchsticks जो है निकाल देता था। तो investigation means what? He used to remove all the matchsticks from the matchbox. This was one. Or rip the daily paper to shreds. Rip the daily paper. Daily paper means the newspaper which comes daily. That newspaper he used to fly on that, keep his feet on that, and then he used to remove the papers, used to get torn, फट जाते थे टुकड़ा, चूरा चूरा, टुकड़ा टुकड़ा बोलते हैं छोटा छोटा pieces में, fragments, pieces वैसे हो जाते थे। और overturn a vase of flowers or tug at the tail of one of the dogs, or overturn a vase of flowers, overturn मतलब एक flower vase अगर कहीं रखा हुआ है तो उसको गिरा देता था, overturn उसको गिरा देता था। और टग द टेल ऑफ वन ऑफ द डॉग्स, सी यहां पे दिया है वन ऑफ द डॉग्स, दैट मीन्स देयर मे बी मोर देन वन डॉग इन द हाउस अमंग द अदर पेट्स, सो दिस इज अगेन वन मोर थिंग। और टग एट द टेल ऑफ वन ऑफ द डॉग्स, किसी के टेल पे पाँव दे देता या उसके ऊपर बैठ जाता था या खींचने की कोशिश करता था, तो उस तरीके से मस्ती करता था इन्वेस्टिगेट करने के लिए। तो दीज वर द थिंग्स, वॉट ऑल थिंग्स ही डिड, he would hop across a table to empty a matchbox of its content, or rip the daily paper to shreds, paper ka tukda tukda chura chura phad ke aise kar deta tha, or overturn a vase of flowers, ya fir phool ka jo gamla hota tha vase use gira deta tha, or tug the tail of one of the dogs. So these are the four mischiefs which he used to do
जिसे इन्वेस्टिगेटिंग थिंग्स कहा गया है यहाँ पे। That crow will be the ruin of us, grumbled grandmother, picking marigolds off the carpet. Can't you keep him in a cage? अभी grandmother जो है वो really परेशान हो गई है. She is really troubled by this crow. And what she is saying, that crow will be the ruin of us. That means, ruin means तबाही, बर्बादी. हाँ, तो ये जो crow है ये हमें बर्बाद करके छोड़ेगा, हमें पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय करके छोड़ेगा. विल बी द रुइन ऑफ अस, ही विल डिस्ट्रॉय अस. तो ये ग्रैंडमदर हमेशा यही बड़बड़ाती रहती थी, ग्रम्बल्ड. ग्रम्बल्ड मीन्स टू स्पीक स्लोली एंड बड़बड़ाना. ग्रैंडमदर पिकिंग मैरीगोल्ड्स ऑफ द कारपेट, तो मतलब जो वाज ऑफ फ्लावर्स गिरा देता था ना ये क्रो, तो वो वाज के फ्लावर्स को वापस इकट्ठा करते हुए, मैरीगोल्ड फ्लावर्स को वापस इकट्ठा करते हुए जो कारपेट पे गिर गए थे उन्हें उठाते उठाते ये ग्रैंडमदर जो है बड़बड़ कर रही थी और बोलती है, कांट यू कीप हिम इन अ केज, क्या उसे हम केज में नहीं रख सकते, घर भर में उड़ाना जरूरी है उसे. वी डिड ट्राई कीपिंग सेजर इन केज बट ही वॉज सो एंग्री एंड ऑब्जेक्टेड विथ सच फियर्स काविंग एंड फ्लैपिंग दैट इट वॉज बेटर फॉर अवर नर्व्स एंड पीस ऑफ माइंड टू गिव हिम द रन ऑफ द हाउस. अभी हमने ट्राई किया सेजर को केज में रखने का, बट वो इतना गुस्सा हो जाता था और इतना आपत्ति जताता था, ऑब्जेक्ट करता था विद सच फियर्स काविंग. अभी क्रोज है, काव काव करते हैं, अगर हमारे घर के दरवाजे के पास में आके काव काव करे तो भी हमारा सर चकरा जाता है, सर दुखने लगता है, उसे हम भगाने की कोशिश करते हैं. तो ये तो उनके घर में रहकर काव काव करेगा तो कितना फियर्स, वेरी हाई पिच्ड काविंग एंड फ्लैपिंग, और इतना ज्यादा फ्लैपिंग करता था अपने पंखों को. That it was better for our nerves and peace of mind to give him the run of the house. मतलब इतना ज़्यादा आवाज़ निकालता था, इतना ज़्यादा flapping करता था, इतना ज़्यादा nuisance create हो जाता था उसको केज में रखने से, कि इससे better था हम परेशान हो उसकी आवाज़ों से, इससे better है हम उसको खुला छोड़ दें घर में, to give him the run of the house. He did not show any inclination to join the other crows in the banyan tree. एनी इंक्लिनेशन मतलब बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं दिखाना, नॉट शोइंग एनी इंटरेस्ट टू ज्वाइन द अदर क्रोज इन द बैनियन ट्री. अभी नॉर्मली बर्ड्स कभी भी अपने ग्रुप के साथ में रहना पसंद करते हैं, बट ये बर्ड जो है उसको तो फ्रीडम देने की भी कोशिश की थी, छोड़ने की कोशिश की थी कि भी जाओ तुमको जहाँ जाना है, बट ही वॉज नॉट रियली ऑफ दैट टाइप. ही नेवर वॉन्टेड टू ज्वाइन एनी अदर क्रोज ऑफ हिज काइंड. तो जो बैनियन ट्री में, वहाँ पे पास ही में एक बैनियन ट्री था, वहाँ पे बहुत सारे क्रोज थे, बट ही नेवर विश टू स्टे विद देम. So grandfather said this was because he was really a jungle crow, a raven of sorts. तो मे बी वो एक जंगल क्रो था. ग्रैंडफादर को यही लगा कि ये जो यहाँ के जो क्रो है ये इनका साथीदार नहीं है, ये थोड़ा सा अलग कैटेगरी का क्रो है, ये जंगल क्रो टाइप होगा या रेवन होगा. रेवन मीन्स अ बर्ड विच इज सिमिलर टू क्रो ओनली बट लार्जर इन साइज, यू कैन से लार्जर इन साइज. And probably felt a little contemptuous of very ordinary carrion crows. Contemptuous means feeling disregard or hatred, you can say. Contemptuous मतलब जैसे किसी का साथ में रहना insulting जैसा feel हो. So he was rather contemptuous that way, कि उनके साथ रहेगा तो उसको insulting feel होगा कि वो इतना बड़ा है और वो ये सब छोटे छोटे crows है. So that meaning of contemptuous. So he felt a little contemptuous of very ordinary carrion crow. That means he did not wished at all to live among the carrion crows. Now what are carrion crows? Carrion are crows that feed on dead or decaying flesh. जो normal हमारे crows हमारे areas में हमें पाए जाते हैं, जो dead or decaying flesh खाते हैं, they are called as carrion crows. And grandfather said that he was basically a raven of sorts. Raven type का crow था. But it seemed to me that Caesar, having grown used to living with humans on equal terms, had become snobbish and did not wish to mix with his own kind. ये तो grandfather का कहना था कि that is because he was really a jungle crow and that is why he did not wanted to mix with other ordinary carrion crows. But ये जो लड़का है, author है, जो ये narrate कर रहा है story, उसे क्या लगता है कि ये Caesar जो है, Caesar जो है, maybe he has used to becoming living with humans. अब वो humans के साथ, क्योंकि वो young था ना
जब नीचे गिरा था तो काफी यंग था, झाड़ से नीचे गिरा था तभी, और वही टाइम पे लेकर आ गया था। तो वो मतलब उस बचपन से ह्यूमंस के साथ रह रहा है, तो अब यूज टू हो गया है, और यहाँ पे उसे उतनी फ्रीडम भी मिल रही है, ही इज गेटिंग दैट मच फ्रीडम नाउ ओवर हियर। सो ही हैज बिकम अ लिटल स्नोबिश। स्नोबिश मतलब वो सिर्फ अपने बारे में सोचता था, अपने बेनिफिट के बारे में, दूसरों के बारे में नहीं सोचता था। तो वो एक सेल्फिश काइंड भी हो गया है, और उसे दूसरों के साथ में जो उसके जैसे थे उनके साथ मिक्स नहीं होना था। अब नेचुरली ह्यूमंस के साथ में रहकर यहाँ पे उसे एक बेटर लाइफ मिल रही थी, अपने आप बना बनाया खाना, ही डिड नॉट हैव टू गो टू सर्च फॉर एनी अदर फूड, बट द अदर क्रोज यूज टू, सो ही डिड नॉट वॉन्टेड टू बी लाइक देम। ही वॉज हैवी लीडिंग अ वेरी लेविश लाइफ ओवर हियर, सो ही हैड बिकम दैट स्नोबिश, अ सेल्फिश पर्सन, एंड डिड नॉट विश टू मिक्स विथ हिज ओन काइंड। ही वुड इवन स्क्वेबल विथ हेरोल्ड द हॉर्नबिल। नाउ हेरोल्ड इज द नेम ऑफ द बर्ड नेम्ड हॉर्नबिल। हॉर्नबिल एक टाइप का बर्ड है, उसका नाम है हेरोल्ड, और हॉर्नबिल भी जो है एक पेट है, ग्रैंडफादर का एक पेट है। पर्चिंग ऑन द टॉप ऑफ हेरोल्ड्स केज, पर्चिंग ऑन द टॉप ऑफ हेरोल्ड केज मीन्स सिटिंग ऑन द टॉप ऑफ द हेरोल्ड केज। हेरोल्ड का जो केज था उसके ऊपर वो बैठ जाता था, और क्या करता था, ही वुड पेक एट द बिग बर्ड्स फीट। कभी कभी वो केज के साइड में ऐसे बैठ जाता था, और जैसे ही वो केज से उसको बर्ड का पैर दिखता था, फीट, उसको वो अपनी बीक मारता था। तो ही वुड, वॉट ही वुड डू, ही वुड पेक एट द बिग बर्ड्स फीट। पेक अपनी चोच मारना, बीटिंग समथिंग अपॉन विद द बीक। वेयर अपॉन हेरोल्ड वुड स्वियर एंड स्कोल्ड। और हेरोल्ड क्या करता था रिटर्न में, ही वुड स्वियर। स्वियर ओवर हियर मींस यूजिंग बैड वर्ड्स, बैड लैंग्वेज। अब नेचुरली आपको कोई भी मारेगा तो आपके मुंह से भी कुछ बैड वर्ड्स कभी निकल सकते हैं, बट दैट इज नॉट द राइट थिंग। बट वो आउट ऑफ हैबिट नहीं है, वो एक नेचुरल थिंग है विच कम्स आउट। इफ समवन डज समथिंग एविल टू यू, नेचुरली इट्स अ नेचुरल टेंडेंसी फॉर एनीवन दैट ये चीज हो जाती है। सो हेरोल्ड वुड स्वियर एंड स्कोल्ड एंड ट्राई टू कैच सेजर थ्रू द बार्स। अब हेरोल्ड जो है वो तो केज के अंदर है, तो वो क्या करता था, वेन एवर दिस सेजार यूज टू पेक एट दिस बिग बर्ड्स फीट, ही यूज टू स्वेयर। स्वेयर मीन्स यूज बैड वर्ड्स एंड स्कोल्ड, थोड़ा चिल्लाता था, चीखता था, एंड ट्राई टू कैच, और इवन उसे पकड़ने की भी कोशिश करता था। बट वो तो केज में था, तो केज से तो बाहर नहीं निकल पाता था, तो और सेजार भाग जाता था मस्ती करके। In time, Caesar learned to talk a little as ravens sometimes do in a cracked, throaty voice. In times, मतलब थोड़े टाइम के बाद में, जैसे जैसे रह रहा था वो इंसानों के साथ में, Caesar learned to talk a little. उसने बातचीत करना सीखा, as ravens sometimes do in a cracked, throaty voice. Ravens, देखो ये crow का category बताया गया है, he was a raven. जो raven crows कभी कभी बात करते हैं, बात करने की कोशिश करते हैं, या वो बोल सकते हैं इन अ क्रैक्ट थ्रोटी वॉइस, टूटी फूटी, करकराहट भरी, कर्कश भरी आवाज, हम कर्कश बोल सकते हैं, थ्रोटी वॉइस, वैसे आवाज में उसने बोलना स्टार्ट किया। एंड ही वुड सिट फॉर आवर्स आउटसाइड द विंडो बैंगिंग ऑन द ग्लास विथ हिज बीक एंड कॉलिंग हेलो हेलो। वो घंटों तक बाहर बैठा रहता था विंडो के बाहर, और विंडो की जो कांच होती थी उसके ऊपर नॉक करता रहता था अपने बीक से, और आवाज देता रहता था हेलो हेलो। ही सीम टू रिकॉग्नाइज द क्लिक ऑफ द गेट व्हेन आई केम होम फ्रॉम स्कूल एंड वुड कम टू द डोर विद अ हॉप स्किप एंड जंप सेइंग हेलो हेलो। तो अब ये जो है क्रो, इतने टाइम से इनके साथ में रह रहा है सेजार, तो अब उसको, अब नेचुरली कोई भी पेट जब हमारे साथ में रहता है कई टाइम से, काफ़ी टाइम से रहता है, तो उसे काफ़ी चीज़ें हमारी समझ में आ जाती है, हमारा आना जाना, हमारी आवाज़, आहट, ये लोग पहचान लेते हैं, पेट्स आर दैट स्मार्ट। तो इवन ही यूज टू आइडेंटिफाई, जैसे ही वो लड़का जो आता था घर पे गेट से, स्कूल से, सो ही सीम टू रिकॉग्नाइज द क्लिक ऑफ द गेट, यानी कि मैं आ रहा हूँ तो मेरी आहट से, जो क्लिक मैं गेट खोलने के टाइम पे जो आवाज़ होती है, उस आवाज़ से वो मुझे पहचान लेता था व्हेन आई केम होम फ्रॉम स्कूल एंड वुड कम टू द डोर विद द हॉप स्किप एंड जंप सेइंग हेलो हेलो। और जैसे ही मेरे आने की आहट उसे पता चलती थी, वो दरवाजे तक भागा भागा आता था, हॉप करते हुए, स्किप करते हुए और जंप करते हुए, है ना, हॉप स्किप एंड जंप। हॉप करना, हम हॉप करते हैं जैसे फ्रॉग्स हॉप करते हैं,
स्किप करना मतलब लंबा लंबा छलांग लगाना एंड जंप नॉर्मल जैसे हम, और ये सब करते हुए आता था सेइंग हेलो हेलो। आई हैड ऑल्सो थॉट हिम टू सिट ऑन माई आर्म एंड से किस किस। और ये बॉय जो है, ऑथर जो है नरेटर, उसने ये भी उसको सिखाया है क्रो को हाथ पे बिठाकर किस किस बोलना। और जब भी ये किस किस बोलता था तो ही प्लेस्ड हिज हेड जेंटली अगेंस्ट माई माउथ, तो वो अपना सिर जेंटली उस बॉय के माउथ के ऊपर रख देता था, यानी बीक उसके बॉय के माउथ पे रख देता था किस करने के लिए। तो दिस वॉज द थिंग विच द अनदर थिंग विच दिस क्रो हैड सेजार हैड लर्नड। सो द टू थिंग्स वी कैन सी वॉट द सेजार हैड लर्नड, बिकॉज ही वॉज अ रेविन, सो ही लर्नड सेइंग हेलो हेलो एंड द नेक्स्ट थिंग ही लर्नड सेइंग किस किस, यानी आर्म पे बिठाकर उसको अगर किस किस बोलते हैं तो वो अपना मुंह ऑथर के मुंह के सामने लेकर आता था। ऑन वन ऑफ आंट मेबल्स विजिट्स सेजा अलाइटेड ऑन हर आर्म एंड कैकल्ड किस किस। ऑन वन ऑफ द आंट मेबल्स विजिट्स मतलब आंट मेबल जो वहाँ की रेगुलर विजिटर थी, तो एक बार जब आंट मेबल वहाँ आई तो सेजार जो है उसके आर्म्स पे आंट मेबल के हाथ पे बैठ गया एंड कैकल्ड। कैकल्ड मीन्स द थ्रोटी वॉइस, जो क्रोस की थ्रोटी वॉइस होती है, यहाँ पे ये देखो हमने यहाँ पे पढ़ाई क्रैक्ड थ्रोटी वॉइस, तो दिस इज वॉट कैकल्ड, क्रैक्ड थ्रोटी वॉइस। सेजार सेड किस किस, क्योंकि उसने सीखा था ना आर्म पे बैठ के ऐसा बोलना, तो वो किस किस उसने बोला सेजार ने। आंट मेबल वॉज डिलाइटेड, अभी आंट मेबल खुश हो गई, अरे मुझे किस किस बोल रहा है वो। सो आंट मेबल वॉज डिलाइटेड, आंट मेबल वॉज डिलाइटेड एंड पॉसिबली फ्लैटर्ड, एंड वो थोड़ी खुश भी हो गई थी, फ्लैटर्ड भी हो गई थी कि अरे उसको कोई किस किस बोल रहा है, दैट मीन्स उस सेजार जो है आंट मेबल को पसंद कर रहा है, इसके लिए उसने किस किस बोला है, तो इसीलिए थोड़ी फ्लैटर हो गई थी, खुश हो गई थी। एंड लीन्ड फॉरवर्ड फॉर अ किस, जैसे ही अभी सेजार ने किस किस बोला, आंट मेबल ने अपना मुंह आगे किया, लीन्ड फॉरवर्ड फॉर अ किस। बट सेजार्स अटेंशन शिफ्टेड टू माई आंट्स ग्लीमिंग स्पेक्टिकल्स, लेकिन सेजार का अटेंशन कहाँ चला गया, आंट के ग्लीमिंग स्पेक्टिकल्स पे, चमकदार चश्मे पर, आंट ने चश्मा पहन रखा था तो उसके ग्लासेस पे सेजार की नजर गई, तो उसने क्या किया, एक झपटा मारा उसके ऊपर एंड थ्रस्टिंग एट देम विथ इट्स बीक, अपने बीक से एक झपटा मारा उसके ऊपर, ही नॉक देम ऑफ, और उनको गिरा दिया, ग्लासेस को गिरा दिया। आंट मेबल नेवर वॉज अ सक्सेस विद द पेट्स, तो आंट मेबल को तो वैसे भी पेट्स नहीं थे, पसंद नहीं थे, और कभी भी वो पेट्स के साथ में सक्सेस नहीं हो पाई, क्योंकि मे बी उनको पेट्स के साथ रहना सहना नहीं पसंद था, मे बी दैट वॉज द रीजन। नाउ पेट और पेस्ट, ग्रैंडमदर इंसिस्टेड दैट सेजर वॉज अ पेस्ट इन स्पाइट ऑफ हिज एंगेजिंग हैबिट्स। अभी पेट और पेस्ट, देर इज अ लॉट ऑफ डिफरेंस बिटवीन दीज टू वर्ड्स, दो देर इज ओनली वन लेटर एक्स्ट्रा इन पेस्ट। पेट मीन्स एनिमल, अ डोमेस्टिकेटेड एनिमल विच वी कीप एट आवर प्लेस एट आवर होम एंड वी प्ले विद दैट एनिमल एंड वी एंजॉय विद दैट एनिमल, दैट इज अ पेट। एंड पेस्ट मीन्स दोज विच आर ऑलवेज अ न्यूसेंस, सच एज मॉस्किटोज, कॉकरोचेज, स्पाइडर्स, दीज आर पेस्ट, ये हमें बिल्कुल पसंद नहीं है और हम इनको पालना भी नहीं चाहेंगे। सो पेट और पेस्ट, ग्रैंड मदर वो हमेशा यही मंबल करती रहती थी, क्योंकि ग्रैंड मदर को तो बिल्कुल पसंद नहीं है सेजार, क्यों, क्योंकि वो उनकी सारी चीज़ें बिखेर देता था, यहाँ वहाँ घर तहस नहस करता था। सो ही शी ऑलवेज यूज टू से पेट और पेस्ट, ग्रैंड मदर इंसिस्टेड दैट सेजार वॉज अ पेस्ट, है ग्रैंड मदर तो यही कहती थी कि सेजार कोई पेट नहीं है, ही इज अ पेस्ट इन स्पाइट ऑफ हिज एंगेजिंग हैबिट्स। हालांकि सेजार बहुत एक्टिव था, एंगेजिंग था, दैट मीन्स यू कैन से ही वॉज अट्रैक्टिव और ही वॉज वेरी चार्मिंग, दैट यू कैन से, बट स्टिल ग्रैंड मदर डिड नॉट लाइक हिम। नाउ द ऑथर ट्राइज टू से दैट इफ सेजार वुड हैव रेस्ट्रिक्टेड हिज एक्टिविटीज टू अवर ओन हाउस इट वुड नॉट हैव बीन सो बैड, दैट मीन्स सेजार जो है अगर उनके घर पे ही मस्ती करता रहता था तो इतना बुरा नहीं होता था, बट ही टुक टू विजिटिंग नेबरिंग हाउसेज एंड स्टीलिंग पेन्स एंड पेंसिल्स। वो हमारे घर को छोड़ के नेबरिंग हाउसेस में भी जाता था और वहाँ से पेन्स पेंसिल्स और काफ़ी सारी चीज़ें चुरा चुरा के लाता था। जैसे क्या क्या चुरा के लाता था, पेन्स एंड पेंसिल्स, हेयर रिबन्स, कोम्स, कीस, शटल कॉक्स, टूथब्रशेस एंड फॉल्स टीथ, ऑल दिस थिंग्स ही यूज्ड टू ब्रिंग फ्रॉम द नेबरिंग हाउसेस। एंड ही वॉज स्पेशली फॉन्ड ऑफ टूथब्रशेस,
He was especially fond of toothbrushes. We can see there is a toothbrush in his beak, and made a collection of them on the top of the cupboard in my room. और इन सब का एक कलेक्शन देखो यू वी कैन सी ओवर हियर देयर इज अ लॉट मेनी थिंग्स वी कैन सी ओवर हियर देयर इज अ कलेक्शन नॉर्मली बर्ड्स एंड ऑल हूएवर दे ट्राई टू मेक नेस्ट ऑन और समथिंग इन अवर हाउसेस दे नॉर्मली कैरी ऑल द थिंग्स स्ट्रॉज ट्विग्स एंड ऑल दिस थिंग्स एंड दे कीप ऑन द कबर्ड समवेयर वेयर दे गेट सम प्लेस एम्प्टी प्लेस एंड देयर दे मेक देयर नेस्ट सो इट इज अ हैबिट ऑफ बर्ड सो दिस दिस सेजर इज नथिंग न्यू नो डिफरेंट ही इज ऑल्सो ऑफ द सेम टाइप So he was especially fond of toothbrushes and made a collection of them on top of the cupboard. So this is the collection made on the top of the cupboard of the narrator in my room, that is narrator's room. And most of the neighbors were represented in our house by a toothbrush. Most of the neighbors were represented means in neighbors ke toothbrush leke aaye the, matlab ye toothbrush iska hai, ye toothbrush uska hai, aisa. So the most of the neighbors were represented in our house. That means उनका toothbrush था हमारे घर में तो मतलब ये इस neighbor का है उस neighbor का है ऐसा Toothbrush sales went up that year और उस साल तो toothbrush का सेल बहुत ऊपर चला गया Toothbrush sale, this is really a little comedy. सभी neighbors का toothbrush वो लेकर आ जाता था और बेचारे neighbors को वापस से toothbrush खरीदने के लिए जाना पड़ता था तो ऐसे बहुत सारे toothbrush वो लेकर आ गया और बहुत toothbrush का सेल जो है बढ़ गया So did grandmother's blood pressure. Toothbrush का सेल तो बढ़ा सो बढ़ा grandmother का ब्लड प्रेशर भी उतना ही बढ़ गया Now see, you can see over here. Took to visiting, we have over here. But he took to visiting. This is a phrase actually. Took to visiting. What do you mean by this? Visited regularly as a matter of habit. आदत के तौर पर regularly किसी के घर में चले जाना बिना बुलाए without being invited. Okay, this is the main thing. Took to visiting, without being invited, you go to others' house. Caesar spied on children going into the Bunyas shop and often managed to snatch sweets from them as they came out. अभी Caesar जो है घर में तो करता ही है मस्ती उसके अलावा देखो अभी बाहर क्या करता है वो जो बच्चे जाते हैं बनिया की शॉप पे Bunyas आर किराने वाला हम या स्वीट शॉप या स्मॉल स्नैक्स शॉप रहती है तो उसके शॉप पे जाता दिस इज अ हिंदी वर्ड बनिया दिस इज अ हिंदी वर्ड बेसिकली बनिया शॉप मीन्स ऑल द काइंड ऑफ थिंग्स यू कैन गेट इन दैट वन शॉप एंड ऑफन मैनेज टू स्नैच स्वीट्स फ्रॉम देम एज दे केम आउट और हमेशा वो क्या करता था कोई भी बच्चा जो है वहां से उस बनिया की शॉप से अगर उसके हाथ में कुछ स्वीट वगैरह दिखता था तो दिस सेजर यूज टू स्नैच ऑल दिस थिंग्स फ्रॉम द चाइल्ड्स हैंड और द चिल्ड्रंस हैंड क्लोथ्स पेग्स फैसिनेटेड हिम Clothes pegs. Now, what are clothes pegs? Pegs are those things which are kind of pins which are attached as a holder on the clothes while drying. जो कपड़े सुखाने के लिए हम normally चिटकनी use करते हैं वो उसे हम pegs कहते हैं. He was fascinated him. This clothes pegs fascinated him. मतलब attract हो गया था वो clothes pegs की तरफ. Neighbors would return from the bazaar to find their washing lying in the mud and no sign of the pegs. नेबर्स जो है अब वो पेग्स भी लाता था तो नेबर्स के घर के लाता था नेबर्स जो है व्हेन दे वुड रिटर्न होम इन द इवनिंग फ्रॉम बाजार दे वुड फाइंड देयर वॉशिंग लाइंग इन द मड मतलब उनके जो धोए हुए कपड़े थे वो पूरे मिट्टी में गिरे हुए रहते थे एंड नो साइन ऑफ द पेग्स और जो पेग्स वो लगा के जाते थे कपड़ों को होल्ड करने के लिए लाइन पे वो पेग्स वहां रहते ही नहीं थे पेग्स चले गए इसके लिए कपड़े नीचे गिर गए These two found their way or to the top of my cupboard. और ये pegs भी कहाँ जाते थे सारे के सारे मेरे cupboard के ऊपर जमा हो जाते थे It was Caesar's gardening activities that finally led to disaster. Actually Caesar का जो disaster किस वजह से हुआ मतलब उसकी death किस वजह से हुई तो ये जो disaster हुआ था ये किस आदत से हुआ था out of which habit of Caesar? It was the Caesar's gardening activities that finally led to disaster. यानी दूसरों के गार्डन में उनके गार्डन के फूड पे या क्रॉप पे क्रॉप को डैमेज पहुंचाना ये काम जो करना है this is wrong. तो this gardening activity of Caesar led finally to his disaster. He was helping himself to our neighbor's beans. Helping himself मतलब without invitation किसी के घर चले जाना खाने के लिए like that.
ही वॉज हेल्पिंग हिमसेल्फ टू अवर नेबर्स बीन्स, तो उनके नेबर्स ने बीन्स ग्रो किया होगा तो वो बीन्स खाने की कोशिश कर रहा था बिना बुलाए. सो वेन अ स्टिक वॉज फ्लंग एट हिम ब्रेकिंग हिज लेग, तो जैसे ही किसी नेबर ने देखा होगा कि वो बीन्स खा रहा है तो उन्होंने एक लकड़ी उठाई और धमाक से मारा उसके पैर पे, उसको मारा उसके पैर पे लग गई और वो बेचारा वापस गिर गया. आई कैरिड द अनफॉर्चुनेट बर्ड होम, तो इस बेचारे को अनफॉर्चुनेट यू कैन से बेचारा और बैक होम एंड ग्रैंडफादर एंड आई वॉश्ड एंड बैंडेज्ड हिज लेग एज बेस्ट एज वी कुड, और ग्रैंडफादर एंड आई बैंडेज्ड हिज लेग क्योंकि उसका पैर टूट गया था अभी, तो हमने कोशिश की उसके पैर को वॉश करके बैंडेज करने की जोड़ने की एज जितना हमसे हो सकता था उतना बेटर हमने किया, बट इट वुड नॉट मेंड, लेकिन उसका पैर ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहा था. सेजर हंग हिज हेड एंड नो लॉन्गर टॉक्ड, सेजर ने अपना सिर नीचे झुका लिया और वो बिल्कुल बात ही नहीं कर रहा था. ही नो लॉन्गर टॉक, मतलब उसने अभी बातचीत करना भी बंद कर दिया था. ही ग्रू वीकर डे बाय डे, और दिन पे दिन वो कमजोर होते जा रहा था. रिफ्यूजिंग टू ईट एंड ही डिनाइड एनीथिंग दैट ही वुड नॉट ईट एनीथिंग. An occasional sip of grandmother's homemade wine was all that kept him going. और time to time कभी grandmother ने जो plum wine घर पे बनाते थे वो plum wine पीता था, वो बस उतना ही वही उसके अंदर था और कुछ नहीं, उसके अलावा वो कुछ नहीं खाता था, सिर्फ उसी wine ने उसको अभी तक जिंदा रख रखा था. One morning I found him dead on the sofa, his legs stiff in the air. Poor Cesar, his antisocial habits had led to his early end. सो एक दिन सुबह जब ये ऑथर उठा, नरेटर उठा, तो ही फाउंड सेजार डेड ऑन द सोफा, मतलब सोफे पे वो मरा हुआ था सेजार, एंड हिज लेग्स स्टिफ इन द एयर, और उसके पैर जो है पूरी तरह से स्टिफ हो गए थे. पुअर सेजार, हिज एंटी सोशल हैबिट्स हैड लेड टू हिज अर्ली एंड. पुअर सेजार मतलब बेचारा, उसके जो एंटी सोशल हैबिट्स है विदाउट इन्विटेशन व्हेन ही गोज टू अदर्स प्लेसेस एंड टेक अवे देयर थिंग्स, तो दिस हैबिट हैज लेड टू हिज अर्ली एंड, इसके वजह से ही डाइड अर्लियर. आई डग अ शेलो ग्रेव इन द गार्डन एंड बर्ड हिम देयर अलोंग विथ ऑल द टूथब्रशेस एंड क्लोथ्स पैग्स ही हैड टेकन सो मच ट्रबल टू कलेक्ट. सो उसने क्या किया, नरेटर ने क्या किया, एक शेलो सा डग किया, खड्डा डग किया, और ग्रेव, उसको ग्रेव मतलब जहां पर मरे हुए को दफनाते हैं उसे हम ग्रेव कहते हैं. तो आई डग अ शेलो ग्रेव, एक छोटा सा ग्रेव जैसा उसके लिए डग किया गार्डन में और उसको वहीं बरी कर दिया, और उसी ग्रेव में उसके जितने भी टूथपेस्ट वगैरह सब वो कलेक्ट करके लाया था नेबर्स से, पैग्स और सारी चीजें, वो सब भी मैंने उधर ही डाल दी बिकॉज सेजार वॉज वेरी फॉन्ड ऑफ ऑल दिस थिंग्स. तो देयरफॉर ही थ्रू एवरी ही पुट एवरीथिंग देयर इन द ग्रेव अलॉन्ग विथ ऑल दोज थिंग्स. एंड This thing shows that the narrator really loved Cesar. भले जो भी है वो जैसा भी habits उसका है, the narrator really loved Cesar. And this is the end of the story written by Ruskin Bond, which I said you in the very beginning, from Grandfather's Private Zoo. ये एक book है Grandfather's Private Zoo, और इस book में से ये एक part जो है ये लिया हुआ है Cesar का. तो यहाँ पे all the question answers you can find the link in the description box. So see you next in our next videos. Till then, stay safe, stay secure. Thank you.